सोनल नाम की एक सुनहरी चिड़िया थी। सब उसे बहुत प्यार करते थे। एक बार वह आसमान में ऊंची चली गई। सोनल जोर से चीखी, उई माँ बचाओ। सूरज की गर्मी से उसका सुनहरा शरीर झुलस गया। उसके सुनहरे पंख काले पड़ गए। वह गुमसुम और अकेली रहने लगी। अब वह बस गाती रहती। उसकी आवाज़ ने सबका मन जीत लिया। सोनल अपनी आवाज़ के कारण ही पहचानी जाने लगी। कहा जाता है कि सोनल चिड़िया ही कोयल बन गई।